नमस्ते विद्यार्थी मित्रों आज ये बात करीछु ધોરણ 6 અને વિષય હિન્દી ના ચેપ્ટર નંબર 7 બુજો તો જાને સંપૂર્ણ સવદ્યન પોથી નો સોલ્યુશન મેલવી સુ એ પેલા વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલ ની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો ચેનલ ને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી દેવી નીચે دیے گئے કોચ ફલોક કે ઓર सब्जीयो के नाम उने टंडकर बॉक्स में लिखिए तनुजा मुंशी से मिले तो जामुन नीचे आमัจચા तो आम जागो भी सोया मत करो तो गोभी यशपाल कल जाएगा पालक संतरामपुर एक शहर है तो संतरा हमसे बच के रहना तो सेब निम्नलिखित पहलियों को सुलझा कर उत्तर लिखिए एक नगर में ढेरों चोर चोरों का मुंह काला पूछ पकड़कर खींच दो झट हो जाए उजाला तो माचिस की तिलियां मारो तो डंडा खाओ तो मिठाई हमने वो अपने खेत में उगाई मित्रों काली काली माँ लाल लाल बच्चे जिधर जाए माँ इधर जाए बच्चे तो रेलगाड़ी काढ़ी दो सुंदर लड़के दोनों एक रंग के एक बिछड़ जाए तो दूसरा काम न आए तो जूता धागा से धागा जोड़े जो इससे जाए वो फस जाए बिना पानी के घर बनाए वो तो मकड़ी प्रश्न नंबर तीन निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पानी पानी बह रहा है चांद रात को चांद काफी प्यारा लगता है चिड़िया चिड़िया उड़ रही है विचित्र हमने विचित्र प्राणी देखा नदी नदी काफी लंबी है हरियाली हरियाली छाई हुई है उदाहरण के अनुसार समान प्रांस वाले शब्द लिखिए खाना लाना जाना गाना और बहना गगन मगन लगन मनन नैतिक वैदिक रैखिक दैनिक और सैनिक सुंदरता नैतिकता उदारता समानता और अधिपति सेनापति राष्ट्रपति पशुपति और लक्ष्मीपति पीला नीला लीला सीला और गीला निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण ढूंढकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए सुंदर बगीचे में सुंदर फूल है काला वो काला का हुआ है दस हम दस बजे स्कूल जाते हैं सच्चा वो सच्चा आदमी है लंबा वो पुल बहुत लंबा है थोड़ा मैंने थोड़ा जूस पिया प्रश्न नंबर छह नीचे दिए गए पहले कोष्टक में से फल और सब्जियों के नाम टूंट कर लिखिए तो सेब टमाटर मूली गोभी और आलू उच्च स्थान पर विराम चिन्ह लगाइए। तुम कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं अरे कितना सुंदर बालक है जोर का धमाका हुआ नन्ही बोली भलाई करना मेरा ऐसा है तुम कहाँ रहते हो निम्नलिखित शब्दों का अर्थ शब्दों कोश में से कर लिखिए भूतल धरती के ऊपरी तो और पहली तो पहली काम भीतर तो अंदर अस्तित्व तो हड्डी और बाधा तो विघ्न शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए आकाश कांटे क्षमा चिड़िया पपीता पूजन पेड़ और सफल कोष्टक में उचित शब्द लिखिए किसको खाने के लिए कहना तो खा शरीर देह तो तन भगवान शंकर की पत्नी उमा तो पार्वती आकाश गगन और नव तो आसमान गज के समान चाल चलने वाला गजगामिनी नीचे दिए गए चित्र में क्या भेद है तो उसका अंतर टूट कर लिखिए तो विद्यार्थी मित्रों भेदनी जो बात करवा है तो प्रथमा बारी तुम्हें जो सो तो आ बारी थोड़ी ऊपर જ્યારે આ થોડી નીચે છે એટલે અલગ પડી જાય છે ત્યાર પછી અહીં પક્ષી ઉડી રહ્યા છે તે મિત્રો અહીં નથી પક્ષીઓ ત્યાર પછી અહીં બે બારી છે જ્યારે અહીં એક જ બારી છે તો આ પ્રકારે જે છે તે તમે આ જોશો તો અહીં પણ વાદળના બંનેનો આકાર જે છે તે અલગ છે મિત્રો અહીં આપેલો ચહેરો જે છે તે પણ અલગ છે અહીં જગ્યા ઓછી છે જ્યારે અહીં વધારે છે

पहले चित्र में दो पक्षी उड़ रहे हैं दूसरे चित्र में पक्षी नहीं दिखाई दे रहे हैं पहले चित्र में दीवार पर ईट रखी हुई है दूसरे चित्र में दीवाल पर एक ईट रखी हुई है पहले चित्र में बहुत सारी घास है दूसरे चित्र में थोड़ी सी ही घास है पहले चित्र में तीन पत्थर दिखाई दे रहे हैं, दूसरे चित्र में पत्थर नहीं दिखाई दे रहे विद्यार्थी मित्रों त्यार पी રાજ્ય કાંઈ સોલ્યુશન મેળવવા માંગો છો તો નીચે આપેલી ડિસ્ક્રિપ્શનની લિંક ઉપરથી ક્લિક કરીને મેળવી શકો છો